गाइस आज हमारे पास है 1000 वाला, सही दिख रहा है ना, 1000 वाला। देखो इसको हम खोल रहे हैं, ये दिख रहा है ना यहाँ पे खतरनाक वाला। अब इसको हम क्या कर देंगे, इसको हम एक लंबा बना देंगे, बिल्कुल सांप जैसा। सो गाइस बन गया बिल्कुल सांप जैसा। ये देखो इतना लंबा। सो गाइस ये जो भी हो रहा है ये बस आपके लिए हो रहा है, आपके एंटरटेनमेंट के लिए हो रहा है। बाकी बस आज के लिए इतना ही, बाय बाय। अबे मजाक कर रहा हूँ, अभी स्टार्ट करते हैं यार। ये अब इसको भी यहाँ बीच में रख देते हैं, देखते हैं इसका क्या होता है। इसको भी यहाँ पे रख देते हैं गाइस, इसको भी यहाँ पे रख देते हैं। ये जो तुमड़ी है इसको एंड पॉइंट पे रख देते हैं, देखते हैं इसका क्या होता है। और इसको भी इसके अंदर डाल देते हैं। आ जाओ मेरे साथ। तो गाइस हम इसको अब जला रहे हैं। हाँ मजा आ गया भाई। 1000 से 1000 मजा आया तुमको? बहुत मजा आ गया ना। तो गाइस कैसा हाल हो गया भाई यहाँ पे। ओ भाई साहब, गाइस इतनी मेहनत करने के बाद एक कैमरा बंद रह गया। सॉरी गाइस, वो नज़ारा मैं आपको नहीं दिखा पाया दूसरे कैमरे दूसरे एंगल से। बाकी वीडियो बहुत ज़बरदस्त बनी है और वीडियो को लाइक करना यार भाई। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए चैनल के अंदर। ओह वहाँ पे एक तुमड़ी है, उसको फोड़ने की कोशिश कर रहे हैं वो। तो बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना और अपनों का। भाई साहब गाइस जो आवाज़ थी ना पटाखे की, वीडियो में उतनी नहीं लगी होगी आपको, लेकिन भाई पूरे गाँव में फैल गई पूरी आवाज़। भाई खतरनाक यार। लोग पूछ रहे क्या किया बोल तूने वहाँ, क्या किया बोल। तब मैंने वैसे बोला भाई पटाखा फोड़ा मैंने हैं। तो ऐसी बात हुई। बस गाइस आज के लिए इतना ही, मज़ा आ गया भाई। आज कुछ क्रेजी कर दिया हमने, बहुत ही ज़बरदस्त। Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.